नमस्कार, आप सभी का स्वागत है टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल में। और मैं काफ़ी बिजी होने के बाद भी को एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ। बिल्कुल मैं अभी वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि आपका रिप्लाई भी नहीं दे पा रहा हूँ। लेकिन थोड़ी सी टाइम निकाल कर मैंने अभी एक प्रॉब्लम्स को आपके लेकर आ रहा हूँ। यहाँ मेरे सामने है ब्रदर का DCP 1510 मॉडल का प्रिंटर है, 1510 मॉडल का प्रिंटर है। ब्रदर का DCP 1510 मॉडल का प्रिंटर है। इस प्रिंटर में एरर आ रहा है साउंड प्रॉब्लम्स। और यहाँ पे साउंड बिल्कुल गड़ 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 जिस तरह का साउंड आ रहा है। तो यहाँ पे प्रिंट अच्छी तरह से हो रहा है। इस तरह से प्रिंट होने के बाद भी यहाँ पे साउंड बिल्कुल नॉइज बिल्कुल ज़्यादा आ रहा है। तो इसमें गियर का भी प्रॉब्लम हो सकता है और क्या क्या हो सकता है मैं आपको दिखाऊंगा। और इसको सोल्यूशन किस तरह से हम करेंगे मैं सभी आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। वीडियो को इन तक जरूर देखना और बहुत सारे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। यहाँ पे मेरे सामने है ब्रदर का DCP 1510 1510 मॉडल का प्रिंटर है। DCP 1510 ब्रदर का DCP 1510 मॉडल का प्रिंटर है। यहाँ पे मैं ये सप्लाई इसका लगाऊंगा। ये देखिए सप्लाई लगाने के बाद यहाँ पे लाइन आने लग गया। इसका साउंड सुनिए, कट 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 इस तरह यहाँ पे साउंड आ रहा है। लेकिन पिन अभी रेडी दिखा रहा है। ये देखिए पिन बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे देखिए पिन किस तरह का आता है। मेनू प्लस करके यहाँ पे जाऊँगा मैं मशीन इन्फो और ओके, और प्लस करूँगा यहाँ पे देखूँगा यूजर सेटिंग्स ओके और स्टार्ट। ये देखिए इस तरह का साउंड यहाँ पे आ रहा है। प्रिंट हो रहा है। यहाँ पे देखिए प्रिंट होने के बाद भी यहाँ पे इस तरह का साउंड आ रहा है। बिल्कुल प्रिंट अच्छा है, प्रिंट क्वालिटी का है, तो भी यहाँ पे इस तरह का साउंड क्रिएट हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। गियर भी टूट सकता है और इसका बेल्ट है, बेल्ट भी जा सकता है। मैं देखूंगा इसमें क्या है और बहुत सारी दिक्कत आ सकता है ये होने के बाद भी। तो लेकिन प्रिंट कर रहा है, प्रिंट करने के बाद भी फिर से साउंड आ रहा है। और जब ज़्यादा प्रॉब्लम होगा तो फिर नहीं बन पाएगा, इसलिए मैं इसको बनाकर दिखाऊंगा। ठीक है, सबसे पहले इस तरह से हम ओपन करना होगा और हमारा गियर साइड इस साइड में होगा। ये साइड में ये स्टैंड जिस साइड में होगा उस साइड में इसका गियर होगा। इस साइड में हमारा PCB होगा। यहाँ पे वायर देखिए कनेक्टर अगला जो लगेगा यहाँ साइड में मेन PCB, पावर सप्लाई और LVPS भी इस साइड में होगा। और इसका जो कूलर है फैन भी इस साइड में होगा। और फैन के अपोजिट साइड में यहाँ पे होगा हमारा गियर का पार्ट्स। ठीक, और गियर के पार्ट्स को निकालने के लिए और यहाँ पे सबसे पहले हम स्टैंड को निकालना होगा। यहाँ पे एक स्क्रू होता है और दूसरी स्क्रू यहाँ भी होता है, अभी यहाँ पे नहीं है। और तीसरी स्क्रू पीछे होता है। और इसको लिए मैं करूँगा पहले कनेक्शन को यहाँ पे टूटाऊँगा। सबसे पहले इसको मैं निकालूँगा यहाँ से। निकाल लिया और एक स्क्रू यहाँ पे है पीछे का साइड में। ये देखिए होने के बाद मैं इसको ये स्टैंड को निकालूंगा। सबसे पहले निकाल दिया। स्टैंड निकालने के बाद यहाँ पे देखिए ये मैंने इसकी सहायता से इसको मैं इस तरह से करूँगा और नीचे का भी उठा के ये देखिए इसको भी मैं इस तरह से भर दिया। ठीक है, इतने होने के बाद इस तरह से खींचूंगा। ये देखिए ये हमारा बिल्कुल खुल गया। ये देखिए हमारा ये है हमारा गियर का साइड। हमारा जो एरर आ रहा है इस साइड में आ रहा है।
ठीक है। मैं बेल्ट देखूंगा, बेल्ट देखिए, बेल्ट बिल्कुल, इसका बेल्ट भी अच्छा नहीं दिख रहा है। ये देखिए बेल्ट, टाइमिंग बेल्ट ये है, ये बिल्कुल अच्छा नहीं दिख रहा है। इसको रिप्लेस किस तरह से होगा मैं यहाँ भी दिखाऊंगा। सबसे पहले दोस्त हम इसको निकालेंगे, ये लॉक को इस तरह से लॉक निकल जाएगा और ये भी इस तरह से निकल जाएगा। और इतने होने के बाद हमको ये वाला स्प्रिंग है, ये वाला स्प्रिंग है, इस तरह से निकालना होगा। और यहाँ पे है ये स्प्रिंग, इसको भी इस तरह से निकाल देना होगा। और यहाँ पे स्क्रू है, सारे स्क्रू को निकालना होगा। एक स्क्रू ये है, और नेक्स्ट ये है, और ये है, दूसरा ये है, यहाँ पे होगा लास्ट स्क्रू। ये देखिए हमारा सभी स्क्रू यहाँ पे खुल गया। खुलने के बाद यहाँ पे एक स्प्रिंग होता है, ये इसमें लटका होता है, इसमें लटका होता है। ठीक, इसको हम इस तरह से निकालेंगे। देखिए इस तरह से इसको निकाल दिया। और इतने होने के बाद यहाँ भी एक लॉक होता है, यहाँ पे इसको भी थोड़ा इस तरह से कर देना चाहिए और इस तरह से हमारा ये बिल्कुल निकल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए हमारा गियर बिल्कुल निकल गया। ये देखिए, यहाँ पे साउंड निकल रहा है इस गियर में, और ये गियर से यहाँ पे ये बेल के थ्रू से यहाँ से रोटेट होता है यहाँ पे सभी गियर। ठीक, यहाँ पे इसका मेन मोटर है, मेन मोटर इस गियर को रोटेट करेगा और इस मोटर इस टाइमिंग बेल के थ्रू से और जितने भी यहाँ पे मोटर है सभी को रोटेट करता है। ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे देखिए ये बेल्ट भी देखिए, बेल्ट बिल्कुल यहाँ पे स्लिप हो रहा है, इसलिए यहाँ जो भी साउंड आ रहा है इस बेल्ट की वजह से ही आ रहा है। यहाँ पे देखिए इस बेल्ट का शक्ल देखिए, इस तरह से हो रहा है, बेल्ट बिल्कुल स्लिप हो रहा है। और मैं आपको दिखाऊंगा और दूसरा बेल्ट, न्यू बेल्ट में बेल्ट भी किस तरह का होता है मैं दिखाऊंगा। ये देखिए ये है न्यू बेल्ट, इसका ये गियर देखिए इस साइड का, ये देखिए ये न्यू का देखिए इस साइड का गियर इस तरह का है, और यह है पुराना, ये इसका गियर किस तरह का है, बिल्कुल सभी स्लिप हो रहा है, इसके गियर बिल्कुल सब स्लिप हो रहा है। ठीक है, अभी फिलहाल मैं इसमें ओनली वन इसमें ये टाइमिंग बेल्ट रिप्लेस करके दिखाऊंगा आपको। और रिप्लेस करने के लिए यहाँ पे देखिए इसको अच्छी तरह से होना चाहिए इसको। ये देखिए रिप्लेस करने के लिए कोई दिक्कत का बात नहीं है और कोई ज़्यादा परेशानी नहीं करना होगा। इसको इस तरह से बिल्कुल सिंपली इसको यहाँ पे लगाएंगे, इस तरह से लगाएंगे। इस तरह से लगाने के बाद इसको इस तरह से यहाँ पे रखेंगे हम। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे इस तरह से रखना चाहिए, और ये वाला बेल्ट है ये इस साइड में होना चाहिए। ठीक, ये होना चाहिए इस साइड में, इस साइड में होना चाहिए। इसको हम इस तरह से पकड़ेंगे और इस तरह से यहाँ पे हम डालेंगे। इस तरह से डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल अच्छी तरह से लग गया।
यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से फिट हो गए। और इतने होने के बाद हम पहले सारे स्क्रू यहाँ पे लगा देंगे। हम सारी स्क्रू हम इस तरह से यहाँ पे लगाएंगे। मेरा यहाँ पे कैमरा बिल्कुल मैं सिंपली सिंगल हैंड काम कर रहा हूँ, इसीलिए यहाँ पे मेरा कैमरा थोड़ा हिल रहा है। इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, आपसे क्षमा मांगता हूँ। और नेक्स्ट वीडियो में मैं अच्छी वीडियो लेकर आऊँगा। ये देखिए, और यहाँ का स्प्रिंग है हमारा, स्प्रिंग को खींचकर यहाँ पे लगाएंगे हम। इतने ही करने के बाद मैं ये सब कुछ फिट कर दिया अच्छी तरह से। इतने करने के बाद मैं इसको कवर को लगाऊंगा और यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे किस तरह का साउंड आता है। ये देखिए बिल्कुल यहाँ पे साउंड का जो प्रॉब्लम था वो बिल्कुल क्लियर हो गया। ठीक है, इस तरह का प्रॉब्लम को इस तरह से सॉल्व करेंगे हमको। आपको सभी को और बहुत सारी वीडियो देखने के लिए हमारे वीडियो से और हमारा चैनल से जुड़े रहे।